हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल द ऋतिक ब्लॉगर में। तो आज बहुत ही खास दिन है, बहुत ही खास दिन है मेरे लिए और लगभग आप सभी के लिए भी हो सकता है। और मेरा एक ड्रीम था, बहुत दिनों से मेरा ड्रीम था एक चीज़ लेने का, और वो थोड़ा महंगा था इसलिए नहीं ले पा रहे थे पहले, पर वो फाइनली मेरे पास आ चुका है। बहुत खुश हूँ मैं, और आप सबको भी बताना चाहता हूँ मैं कि क्या है क्या नहीं है। तो मेरा ब्लॉग बहुत दिनों के बाद आ रहा है, मेरा ड्रीम था वो लेने का, इस वजह से हम नहीं बना रहे थे। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, अगर नहीं किया तो जरूर कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि मेरा जब भी वीडियो आएगा तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो फाइनली वो चीज आप सभी को मैं दिखाना चाहता हूँ। दिखा दूं क्या? दिखा दो। अरे नहीं यार, ऐसे कैसे दिखा दे भाई। नहीं बोलो, सब्सक्राइब करो। दिखा दे तो। हाँ, सब भाई लोग से है कि सब सब्सक्राइब कर देगा। तो चलिए अब सबको फाइनली दिखा देता हूँ भाई। बहुत दिनों का मेहनत है मेरा, बहुत दिनों का, और इसमें सबका सपोर्ट है, मेरे फैमिली का। तो चलिए आप सबको दिखाता हूँ। तो मेरा ड्रीम आप सब देखने के लिए एक्साइटेड हैं? अगर है तो दिखा देता हूँ। दिखा अरे दूं क्या? भाई, हम एक्साइटेड है तो सभी तो होगा ही। तो क्या है कि नहीं है सो। मेरा ड्रीम है ये। अरे भाई, क्या मजाक कर रहे हो यार, कुछ भी क्या देख दिखा रहे सकते हैं मेरा ड्रीम, जिसके लिए मैं इतना वेट किया। हो। अच्छा है क्या, ये है क्या? देख सकते हैं इसमें आप ना, आप किसी को भी कुछ भी लिख दे सकते हैं, कुछ भी। देखिए, कुछ भी अपना नाम लिख के बता रहे हैं हम। देखिए, कुछ भी लिख सकते हैं, कुछ भी भाई और इसको इरेज भी कर सकते हैं। भाई, हमको लग रहा है ये कहीं आईफोन का न्यू टेप तो नहीं है जो न्यू वर्जन आने वाला है? वही अच्छा वही है। अच्छा दुबई से मंगाए इसको हम। अच्छा। तो चलिए, कोई नहीं, आप सब बहुत वेट कर लिए यार। कोई दिक्कत नहीं, मजाक कर रहे थे, ये तो ऐसा ही है। तो फाइनली जो हम लिए हैं, मेरा जो ड्रीम था वो आप सब देख सकते हैं। ये रहा मेरा ड्रीम। बहुत दिनों का मेहनत है ये, बहुत। तो चलिए इसको ऑन करते हैं, उसके बाद दिखाते हैं आप सभी को इसके अंदर का और बाहर का। तो इसको ऑन कर दे। हाँ कर दो भाई, हमको भी देखना है। कर ऑन देना करो, है। ऑन करो, हाँ करो। तो एक सेकेंड, स्विच को किया ऑन, यूपीएस को किया ऑन भाई। ऑन हो चुका है। और सबसे मेन तो है ये सीपीयू। तो ये सीपीयू जो है ना, अभी एक जादू दिखाते हैं आप सभी को। बहुत सुंदर है ये, बहुत। तो थोड़ा सामने आइएगा, और 1 2 3। भाई खतरनाक लोग है भाई। ये ऑन हो ही रहा है, खबर तो करो। ऋतिक भाई ने बहुत वेट किया था। मेरा पीसी ऑन हो चुका है, और ये पीसी है कितने का है भाई? 1.5 लाख रुपया भाई, कुछ भी 1.5 लाख। 1.5 लाख? तेरा घर जाएगा इसमें। तेरा घर चला जाएगा। तो ये रहा मेरा गेमिंग पीसी, और मैं इसमें बहुत कुछ करता हूँ यार। थोड़ा बहुत गेमिंग करता हूँ, पर अभी चैनल क्रिएट नहीं किया हूँ क्योंकि थोड़ा बहुत नेट का प्रॉब्लम रहता है हम लोग का। और इसमें थोड़ा बहुत वीडियो एडिटिंग कर रहा हूँ, अभी सीख रहा हूँ, तो वीडियो एडिटिंग। और ये मेरा पीसी है, बहुत पावरफुल है, मतलब समझ सकते हैं ना, 1.5 लाख का है तो पावरफुल तो होगा ही। तो आइए हम बताते हैं इसमें क्या क्या है। मेरा क्या प्रोसेसर है, क्या ग्राफिक कार्ड है, कितना रैम है, कितना क्या है। तो बने रहिए ब्लॉग में, और इसको देख के अगर सब्सक्राइब नहीं किए ना तुम लोग, तो आओ इसमें दिखाते हैं आप सबको क्या क्या है। तो सबसे पहले मैं शुरुआत करता हूँ ये मेरा छोटा सा प्यारा सा, बहुत ही प्यारा सा माउस से। ये है, देख सकते हैं, जीएम का 320 करके इसका ये है, मतलब नाम है इसका, कोड है। और ये माउस मेरे को कितने का पड़ा? तो ये माउस मेरे को पड़ा 800 रुपये का। ठीक है जी, ये 800 का माउस है। और सेकंड ये रहा, ये मेरा कीबोर्ड है, और इसमें जादू दिखाए आप सभी को, ये देखिए, देख रहे हो ना? देख रहे हो ना भाई, देख रहे हो ना आप सब, कितना कितना मस्त ये। और तो ये रहा मॉनिटर, जो कि समझ सकते हैं, ये है जी 24 इंच का है, और 27 इंच का लेना था मेरे को, बट वो नहीं था अवेलेबल।
इसलिए 24 इंच का ले लिए। मेरे को एक और डिस्प्ले खरीदना है, 24 इंच का होगा या 27 इंच का होगा एक और। तो मेरा 2 मॉनिटर हो जाएगा, एक सीपीयू हो जाएगा, एक यूपीएस अभी दिखाते हैं। ये तो मॉनिटर है भाई लोग। तो ये मॉनिटर है डेल का, इसमें कलर बहुत अच्छा आता है, बहुत मस्त कलर, नेचुरल कलर एडिटिंग के लिए है, इसलिए हम लिए इसको। और थर्ड चीज दिखा दे, दिखा दो काहे रखेगा। तो आइए इधर है भाई लोग। ये रहा मेरा यूपीएस जो कि 1 KB का है, और ये शायद मेरे को पड़ा था 3,500 तक का शायद। और ये सीपीयू है, ये तो सबको पता है यार। चलो बैक जाओ। और ये है जी मॉनिटर। ओ ऑन हो चुका है, फिर से बंद हो चुका था ये। तो ये रहा मेरा मॉनिटर, ये सीपीयू रहा। और अभी तो बहुत कुछ बाकी है मेरे भाई, अभी तो ये ट्रेलर है बॉस। ये जो आप देख रहे हैं ना, ये है बोट का होम थिएटर। तो ये बोट का होम थिएटर बहुत मस्त है भाई, मक्खन के जैसा भाई, मक्खन जैसा बजता है ये ना। ये और ये मेरे को साथ में मिला दोनों। वो रहा मेरा होम थिएटर, जो कि उसका रेट मेरे को 8,000 प्लस है। 8,000 प्लस मतलब समझ लीजिएगा। थिएटर मेरे को 15 से 18 के बीच में होएगा लगभग। और ये जो देख रहे हैं आप, ये मेरा स्पीकर का बटन है, रिमोट है, बहुत ही अच्छा है। और फाइनली जो मेरा सबसे महंगा है, सबसे महंगा भाई लगभग, जिसमें मेरे को यही है इसका दिखाता हूँ और बताता हूँ इसके अंदर है क्या क्या। तो आओ। तो ये देख सकते हैं आप लोग, ट्रांसपेरेंट है ये पूरा इसके अंदर का सब दिख रहा है भाई। ग्राफिक कार्ड, रैम, ये क्या बोलते हो इसको भाई, प्रोसेसर है, फैन है, नीचे क्या बोलते हो, पावर सप्लाई, हार्ड डिस्क, सब दिख रहा है। बताओ। तो इसमें बताता हूँ मैं क्या क्या एक एक करके। और बहुत पावरफुल मशीन है भाई, अवेंजर जैसा पावरफुल मशीन है ये। तो चलो दिखाते इसके अंदर है क्या क्या, कितना मजा आता है। चलो दिखाते, आ जाओ। वो जो ब्लैक वाला फैन देख रहे हैं ना आप लोग, फैन जो चल रहा है वो इंटेल लिखा हुआ, वो मेरा प्रोसेसर है। यहाँ पे देखिए, ये कोर का है, i7 11 जनरेशन का मेरा लगा हुआ है प्रोसेसर। इसका कीमत आप लोग देख लीजिएगा भाई अमेजोन पे जाके या फ्लिपकार्ट पे। और वो देखिए कोर शेयर का मेरा रैम लगा हुआ है, 2 रैम स्टिक लगा हुआ है, देख सकते हो। वो जस्ट फैन के बगल में, जस्ट वो दोनों जो दिख रहा है, तो वो है जी 32 GB, 16 का स्टिक है 2। और ये जो देख रहे हैं आप, ये मशीन यहाँ से यहाँ तक का, ये जी है ग्राफिक का 4 GB का। 4 GB मतलब समझ रहे ना, बहुत होता है 4 GB भाई। और इसमें हार्ड डिस्क तो यहाँ पे छिपा हुआ है, मेरा 2 TB का हार्ड डिस्क लगा हुआ है। और पावर सप्लाई यहाँ पे देख सकते हो, थोड़ा बहुत दिख रहा होगा। और ये पावर सप्लाई है। और यहाँ पे आप आइए, यहाँ पे ऑन ऑफ का बटन है, और ये रिफ्रेश का बटन है। और ये जैक है यार, वो क्या, ये हेडफोन जैक है, ये माइक जैक है, ये भी वही है चार्जरिंग वाला। ये है एसएस करके है क्या यार, ये तो एलईडी का है। यहाँ पे चेंज कर सकते हैं हम लोग, इसका कलर जो है ना वो चेंज कर सकते हैं हम लोग। ओ भाई, तो ये जो आप देख रहे हैं ना, ये जेल टाइप सा दिख रहा होगा आप सभी को। तो ये है जी क्लीन करने के लिए। यहाँ पे हमारे गणपति बप्पा मोरिया, और मेरा टैब गिर चुका है नीचे हमारे बप्पा जी है इधर, गणपति बप्पा। और ये है जी मेरा मोबाइल होल्डर। तो ये मोबाइल होल्डर है, कभी कभी यूट्यूब देखते हैं ना, कुछ नहीं आता ना समझ, इसलिए। और इसको इसके जगह पे रखते पहले, ये है जी इसका जगह। और मेरा टैब गिर चुका है तो उसमें चूना लग गया, मेरे को डिस्प्ले चला गया उसका तो अब आइए इसके अंदर मैं देखते क्या क्या है क्या नहीं है। तो ये आप देख सकते हैं ना, आपको ये मतलब पेमेंट करना पड़ेगा भाई। पेमेंट आपको पर मंथ 6,000 रुपया देना पड़ेगा भाई लोग यही तो है ना भाई, वीडियो एडिटर बहुत मेहनत करता है भाई। और ये रहा कॉल ऑफ ड्यूटी, जो कि मैं खेलता नहीं हूँ, बस शौक के लिए डाउनलोड करके रख लिया हूँ। और अभी तो है जी प्रीमियर प्रो 2021,
जो कि वीडियो एडिटिंग के लिए बेस्ट और बहुत बहुत बेस्ट ऐप है यार। इससे ना बहुत कुछ देख सकते हैं आप लोग। ये रहा मेरा 2021 एडोब प्रीमियर प्रो। भाई रिफ्रेश कर लेता हूँ यार थोड़ा बहुत। ये जी खुल चुका है। ये भी सॉफ्टवेयर में आपको 30 से 35 हजार तक का पेमेंट देना पड़ेगा मेरा भाई। ऐसा ही नहीं होता है। तो ये रहा बिहाइंड द सीन। एक मूवी आया था हम लोग के गांव में, राजनीतिक द ट्रूथ करके आया था, पॉलिटिकल द ट्रूथ करके। तो उसके लिए थोड़ा बहुत यहीं पे हुआ था एडिटिंग। और ये मेरा ड्रोन का है, दुर्गा पूजा का ये वीडियो इसमें। और ये माँ लिखा हुआ है, वही दुर्गा पूजा का वीडियो। ये शादी का वीडियो इसमें है। ये भी है राजनीतिक वाला, मूवी वाला, ये भी मूवी वाला, ये भी मूवी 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 मूवी। तो आपको दिखाऊं तो दिखाऊं क्या? ये तो भाई बहुत डिफिकल्ट है। तो कोई नहीं, उसी को हम दिखाते ना बॉस। तो ये रहा नहीं नहीं, मूवी वाला नहीं दिखा सकते भाई, और शादी वाला भी नहीं दिखा सकते ना। तो कोई नहीं, हम 1 2 3 करके एक फोल्डर बनाए थे, शायद वो तो गया। कोई नहीं, फिर से बनाते। तो मजा लीजिए ना भाई आप लोग। और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बहुत मेहनत से लिए हैं ये। आप लोग प्यार मोहब्बत नहीं बरसा रहे भाई। तो ये देखिए, ये तो खुल चुका है एडोब प्रीमियर प्रो का ये अंदर का सीन। अब इसमें वीडियो कैसे अपलोड करते हैं, तो मेरे पास है जी, ये नहीं, ये तो वेडिंग वाला हो गया भाई। तो मेरे पास है ड्रोन का एक फोल्डर। तो ये हम लोग के गांव का है, ड्रोन है जी वर्षा स्टूडियो। एक बबलू भैया है, हमारे बबलू है, बहुत अच्छे इंसान है। तो उनका ड्रोन था, वही शूट लिए, सब मेहनत उन्हीं का है। बस हम तो थोड़ा बहुत ये मैंने देखिए, यहाँ से कंट्रोल ए से मैंने ऑल सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ से मैं सीधा उठा करके इसके टाइम लाइन पे पेस्ट करूंगा। तो ये देखिए एक्सपोर्ट हो चुका है। ये है जी टाइम लाइन, और ये है स्क्रीन। यहाँ पे आप देख सकते हैं, प्ले करते हैं इसको पसंद था भाई पीसी, इसलिए क्योंकि ये बहुत पावरफुल रहता है, बहुत मजा आता है, बहुत मजा आता है। तो इतना तो हम दिखा चुके आप सभी को, और इसमें बहुत मजा आता है भाई, बहुत मजा आता है एडिटिंग में, बहुत सब कुछ में। गेमिंग एडिटिंग जो करने का है वो करो, जो करने का है मतलब, जो करने का मतलब समझ रहे हो ना, समझ रहे हो ना, सब कर सकते हो। तो अभी के लिए इतना ही। मेरे को जो सपना था मेरा वो ले लिए हैं, और मैंने इसमें इन्वेस्ट किया। बाइक लेने का मन था, मन नहीं लिए। तो यही रहा मेरा पीसी, 1.5 लाख का पीसी, और बहुत मेहनत से लिए है। तो आप लोग भी मेहनत करके थोड़ा सा सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट सब के सब। और नेक्स्ट ब्लॉग में दिखाएंगे कि कैसे हम एडिटिंग करते हैं वीडियो का, और ब्लॉग डेली आएगा। इसलिए सब्सक्राइब करके जरूर शेयर करिएगा, और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। तो धन्यवाद, थैंक यू सो मच। तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा भाई, ठीक है ना। तो 1 2 3